हार्ट मर्मर एक एक्स्ट्रा साउंड है जो डॉक्टर स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। ये इनोसेंट भी हो सकता है या वाल्व प्रॉब्लम का साइन भी। इनोसेंट मर्मर हार्मफुल नहीं होता, लेकिन एबनॉर्मल मर्मर वाल्व नैरोइंग, लीकेज या कंजेनिटल डिफेक्ट का सिम्टम हो सकता है। इकोकार्डियोग्राम से डायग्नोसिस होता है। अगर अंडरलाइंग कॉज ट्रीट हो जाए, मर्मर भी ठीक हो जाता है। रूटीन चेकअप से इस कंडीशन का अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल है।